मिस्टर लोकेश सर, कृपया करके फोन उठा लीजिए अपना। आपका फोन बज रहा है मिस्टर लोकेश। हेलो लोकेश जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बज रहा है। प्लीज आपसे निवेदन है लोकेश जी, अपना फोन पर जाइए और अपना फोन जितना जल्द हो सके उठा लीजिए लोकेश जी, क्योंकि किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है लोकेश जी आपसे। प्लीज उठाइए फोन।